हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वी आर बैक विद अनदर व्लॉग। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वी आर बैक विद अनदर व्लॉग। यार ट्यूनिंग करवाना है मैं साजी के पास। ये हमारे साथ यूनस हैं, इनसे कहाँ टाइम लिया आज बाइक सही कराने का। बाइक सही करवा रहे हैं, ये छोटे उस्ताद हैं। यूनस भाई कितना टाइम लग जाएगा इस पे? 15 मिनट लग जाएंगे। झूठ बोल रहा है। ले जी, मिलते हैं फिर 15 मिनट के बाद। अच्छा, तो मैंने ये कहना था कि अगर आपको बाइक का काम करवाना हो तो ये मेरे उस्ताद हैं, बाइक का काम मैं इनसे करवाता होता हूँ। तो किसी भी किस्म का बाइक का काम है, ये बहुत अच्छे इंसान है, कोई फजूल का पैसे नहीं खाते। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग करेंगे, ठीक है। A few moments later. तो यार सीन कुछ ऐसा है कि मेरी खाला है, उनको मैंने पिक करने जाना है। तो वो हमारी तरफ आ रहे हैं, तो उनको ज़रा मैं पिक करने जा रहा हूँ। उनको लेकर आता हूँ तो इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। भाई साहब, पाकिस्तान है यहाँ। 1 मिनट का एतबार ना करो, गाड़ी बंद करो और गाड़ी से निकल के दरवाज़ा बंद करो। ये ना हो बाहर निकलो और गाड़ी आपकी गायब। क्या बात है। मस्ती करने है तू बाद आ जा, तू बड़ी राम मौत मना है, तेन कुत्तिया नहीं खाना है। भाई सारी रोड खाली थी, ये खास टेक्निक थी इसकी। यार एक तो एक क्लच चूं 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 करता है। समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ। ओके जी, मेन रोड आ गया। अब मैं ज़रा वीडियो बंद कर देता हूँ। डर गई यार ये रात का टाइम है, ये तार लटकी हुई है, किसी को नज़र भी नहीं आ रही। यहाँ से लोग गुजर रहे हैं। ठीक है, समझ गया। केबल की है, किस चीज़ की है? केबल की है। इसको जितना हो सकता है टाइट कर देता हूँ। उमर यहाँ से ऐसे पकड़ी, केबल की है ना, यहाँ से ऐसे पकड़ी ज़रा। पता नहीं यार, अब अल्लाह दे वाले जिस भी चीज़ की है, किस चीज़ के साथ बंद है। केबल की वैसे लग रही है यार ये जो लोहे की तार है, इसको छेड़ सकते हैं? नहीं। इधर बांध दें, इधर बांध देते हैं, थोड़ा खींच के आगे। ये लोहे की तार थोड़ी आगे आती है। नहीं मत बंद ही देगी। तेरा कद लंबा है ना भाई। भाई उमर साहब का कद लंबा है, देखो। हो गई, चलो कोई तो। यार वैसे दूसरी तारों से ज़्यादा लंबी ऊंची हो गई है। चलो यार, उमर क्या पिएगा यार, बता भाई। अब तो पानी तो तुझे पिला दिया, अब तो कुछ खा ही पिएगा यार। तूने तुम्हारे बंदे का काम कर दिया, नेकी का काम कर दिया भाई तूने। कन्फर्म जन्नती है। लो यार, कुछ खाने पीने निकलते हैं फिर। मुझे यहाँ से नज़र आई है, मैंने कहा यार ये ना हो कि वो ये देखिए बाइक वाले हैं, इनकी लाइट भी नहीं है, बहुत कम है, तो लग जानी थी। अच्छा, तो यार बाहर गए थे, दूध लेके आए हूँ। खाने के लिए कुछ फल देख रहे थे, लेकिन रेट बहुत मांग रहे थे। मैंने सोचा मंडी जाके ले आऊँगा इंशाल्लाह। बाइक अंदर कर ली, अब चलते हैं ऊपर। तो सोते हैं, चल के सोते तो नहीं है यार। आप लोगों के व्लॉग की एडिटिंग वगैरह भी करनी होती है। तकरीबन अभी मैं न्यू, उस वजह से मुझे तकरीबन ना करते भी ना कोई 2-2.5 घंटे लग जाते हैं एडिटिंग करते हुए। मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। तो यार काफ़ी मेहनत करता हूँ। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इंशाल्लाह ऐसे ही मिलते रहेंगे आपको व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।